رضی اللہ عنہ ورضا کہتے ہیں اے اللہ کے رسول جن جسموں میں روح نہ ہو, سیدنا عمر کے جملوں پہ غور کیجئے, جن جسموں میں روح نہ ہو آپ ان سے کیسے کلام کر رہے ہو؟ کیا معنی؟ صحابہ کرام یہ عقیدہ پیارے حبیب علیہ السلام سے سیکھ چکے تھے کہ جو فوت ہو جائے دنیا چھوڑ جائے وہ سنا نہیں کرتا. اسی لیے سیدنا عمر نے پوچھا جن جسموں میں روح نہیں آپ ان سے کلام کرتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کی مٹھی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, میں جو ان سے کہہ رہا ہوں تم ان سے زیادہ نہیں سن رہے. جو میں نے کلام کیا ہے تم جو سن رہے ہو جس طرح تم نے سنا ہے اسی طرح انہوں نے بھی, ان کفار نے بھی سنا ہے. علامہ قرطبی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں, ابن عطیہ رحمہ اللہ نے اس کی تفسیر میں فرمایا بدر کا یہ قصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا. کنویں کے اندر پڑے ہوئے مشرکوں کے نام لے لے کر ان سے کلام کرنا یہ رسول اللہ کا کیا تھا؟ معجزہ تھا. اور معجزہ قانون, آج کوئی لڑکی کہے کہ مجھے بھی مریم کی طرح بیٹا مل گیا بغیر نکاح کے تو مانا جائے گا؟ کیوں؟ وہ سیدنا عیسیٰ کے لیے معجزہ تھا. معجزہ قانون نہیں ہوا کرتا, وہ کسی اور کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا. اسی طرح یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں قوت سماعت دوبارہ دی تاکہ وہ آپ کا کلام سنیں. شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں یہی وجہ ہے محدثین نے اس حدیث کو معجزات کے باب میں بیان کیا ہے, اس حدیث کو معجزات کے باب میں بیان کیا. سیدنا عمر اور دوسرے صحابہ کے دل میں یہ اعتقاد تھا کہ مردے نہیں سنتے, اسی لیے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا تو پھر یہ بات معجزے کے طور پہ اور صحابہ نے اس کو تسلیم کر لیا. اور اگر یہ ماجرا یہ نہ ہوتا, اگر عقیدہ یہ ہوتا کہ مردے سنتے ہیں تو سیدنا عمر کے جواب پر ان کے عقیدے کی اصلاح ہونی چاہیے تھی یا نہیں؟ سیدنا عمر نے یہ کہا آپ کیسے کلام کرتے ہیں ان جسموں سے جن میں روحیں نہیں ہیں. اگر یہ اصول ہوتا, اگر یہ عقیدہ ہوتا کہ مردے سنتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدنا عمر کو تبلیغ اور دعوت کے نتیجے میں فرض تھا کہ آپ ان کی اصلاح فرماتے کہ عمر تیرا یہ عقیدہ غلط ہے, مردے تو سنتے ہیں, تجھے کس نے کہہ دیا نہیں سنتے؟ آپ نے اس عقیدہ کو برقرار رکھا, اس کا رد نہیں کیا اور یہ فرمایا کہ جتنا تم سن رہے ہو تم ان مردوں سے زیادہ نہیں سن رہے, یہ بھی سنتے ہیں. مسند احمد میں جو روایت ہے اس کو سنیے. فسمع عمر صوته فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنادیہم بعد ثلاث وهل يسمعون يقول الله انك لا تسمع الموتى. سیدنا عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مردوں سے خطاب کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اے اللہ کے رسول تین دنوں کے بعد آپ ان سے کلام کر رہے ہیں, حالانکہ قرآن حکیم میں اللہ تو یہ فرماتا ہے انک لا تسمع الموتا, آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس سے زیادہ تم میری بات کو نہیں سن رہے. لیکن یہ جواب نہیں دے سکتے, ان کی حسرت کے لیے اللہ ان کو سنا رہا ہے لیکن یہ جواب نہیں دے سکتے. تو یہ واقعہ خاص ہے جو اس آیت کے تحت شامل نہیں, یہ معجزے میں سے ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان سنتے ہیں. پیارے حبیب فرماتے ہیں ان للہ ملائکہ سیاحین فی الارض یبلغون عن امتی السلام. اللہ کے ملائکہ ہیں جو زمین پہ گھومتے ہیں, جو میری امت میں مجھ پہ درود پڑتا ہے اللہ کے ملائکہ مجھ تک پہنچاتے ہیں. صحیح حدیث ہے. اللہ کے فرشتے ہیں جو زمین میں گھومتے ہیں اور جو میری امت میں سے مجھ پہ سلام پڑتا ہے اللہ کے ملائکہ پہنچاتے ہیں. اس حدیث سے کیا ثابت ہوا؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود مسلمانوں کا سلام نہیں سنتے, فرشتے پہنچاتے ہیں. اگر آپ خود سنتے ہوتے تو فرشتوں کی ضرورت نہ رہتی. اور دوسری بات اس حدیث سے یہ بھی ثابت ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر نہیں ہیں. کیوں فرشتے زمین پہ گھوم رہے ہیں اور سلام کو پیارے حبیب تک پہنچا رہے ہیں؟ اگر آپ حاضر ناظر ہوتے, ہر وقت ہر جگہ موجود ہوتے تو فرشتوں کی ضرورت نہ ہوتی. یہ حدیث بھی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سلام پہنچایا جاتا ہے. جب نبی کریم نہیں سنتے تو کوئی اور, اس کے بارے میں یہ کیسے عقیدہ رکھا جائے گا کہ وہ جہاں سے مرضی پکار کے دیکھ لو فوراً پکار سنتے ہیں؟
इलियास कादरी साहब कहते हैं कि तुम मोबाइल पे कलाम करो, कॉल करो अफ्रीकिया में, तो वहां से तुम्हारी कॉल अटेंड होगी, जवाब दिया जाएगा। अगर मोबाइल पे अफ्रीकिया में बात हो सकती है तो बगदाद के गौसे आजम कराची में बैठे हुए कादरी साहब की बात क्यों नहीं सुन सकते? क्या नाउजु बिल्ला ये छोटा सा मोबाइल पीर गौसे आजम से बड़ा हो गया? साहिल कहता है कादरी साहब ये तो टेलीफोन है, टेलीकम्युनिकेशन है, एक सिस्टम है। कहा सुभान अल्लाह, मोबाइल का सिस्टम है, रूहानियत का कोई सिस्टम ही नहीं है। इस तरह कॉल मोबाइल से अटेंड होती है, इसी तरह पीर जेलानी को पुकारो वो भी फौरन सुनते हैं। की बारगाह में अर्ज है कि काफ़ी देर से अल्हम्दुलिल्लाह सैयदी गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो के फ़ज़ाइल व मनाक़िब और बरकात का बयान सुन रहे हैं। कई मकामात पर आपने या गौस या गौस या गौस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। सुनने वालों के जहनों में ये वसवसा आ सकता है कि या गौस कहना कैसा, तो अगर इस मामले में इस वसवसे का इलाज इरशाद फरमा दें। या गौस कहना जायज़ है और हमारे बुजुर्गान दीन सदियों से कहते आ रहे हैं। जब आप कह रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यकीन कामिल है कि जायज़ है, तभी आप कह रहे हैं। और हम चाहेंगे कि जिनके दिलों में इस तरह के वसवसे घर कर जाते हैं, कुछ इनके लिए खुलासा भी इरशाद फरमाएं। अब शैतानी वसवसे यानी के कहने में हरज क्या है? यानी जो वसवसा है तो वसवसा तो शैतान डालता है, और शैतान के वसवसे बगैर दलील के होते हैं। शैतान के पास दलील कोई नहीं होती, न जिसको शरई दलील कहा जाए। मैं आपको दुनियावी दलील देता हूँ, यानी कि शायद ये कहने वाला यूं कहे या शैतान उसके दिल में डाले के दूर से सुनना तो अल्लाह की सिफत है, गौस पाक तो बगदाद में वो दूर है, तो इसलिए या गौस नहीं कहना चाहिए या अल्लाह कहना चाहिए कि दूर से सुनना अल्लाह की सिफत है। अगर शैतान ये वसवसा दे तो पहले तो पढ़ें अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इंशाल्लाह शैतान दफा होगा। अब ये भाग रहा है तो फिर कमाने लाहौल पर एक तीर चढ़ाएं, कमाने लाहौल पर तीर चढ़ाएं और उस पर फिर तीर चढ़ा चला दें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अज़ीम, इंशाअल्लाह वो दफा हो जाएगा। यानी दूर से सुन, दूर और नज़दीक से सुनना अल्लाह की सिफत है। अगर शैतानी वसवसा डालता है तो मेरे प्यारे प्यारे भोले भले इस्ताई भाई इस वसवसे के चक्कर में कहाँ गए? अगर दूर और नज़दीक से सुनना अल्लाह की सिफत मान ली जाए तो इसका मतलब तो यह हो ना अल्लाह दूर है, नज़दीक भी है दूर भी है। दूर कैसे, जबकि कुरान पाक में नहनु अक़रबु इलैहि मिन हबलिल वरीद, हम तो तुम्हारी शहरक से भी ज़्यादा करीब हैं। शहरक तो गले के भी अंदर होती है, चमड़ी के भी पीछे होती है गले की। तो ये बहरहाल इनके मफाहिम होते, तो अल्लाह तबारक व तआला जो कि हर वक्त हमें देख रहा है, हमारे दिलों के हालात भी जान रहा है, अल्लाह ताला करीब तरीन है, हमारी जान से भी करीब है अल्लाह ताला। तो ये दूर है कब के दूर से सुनना इसकी सिफत हो गई एक बात, और अगर दूर से सुनना ही माजल्ला उसकी सिफत है तो ये भी गलत है कि दूर की आवाज़ वो सुनता है। अव्वल तो वो दूर है ही नहीं हमसे, और बिलफल अगर कोई मुआज़ल्ला कहता है तब भी दूर की आवाज़ सुनना कोई ऐसी बात नहीं कि जो बंदे के लिए नामुमकिन हो। आप बगदाद शरीफ की बात करते ना, बगदाद के किसी इस्लाई भाई का टेलीफोन नंबर आप मिला लें, टेलीफोन पर वो आपसे बात करेगा नहीं करेगा? करेगा ना। तो एक साइंसी कनेक्शन के जरिए, तार नहीं होती इसकी कि वो लंबी तार बगदाद शरीफ की तरफ जा रही है, बल्कि ये एक मुवासलाती निज़ाम है कि फ़ज़ा से आवाज़ को कैच करके टेलीफोन के ज़रिए आप सुन लेते हैं। तो जब टेलीफोन के ज़रिए बगदाद शरीफ तो ये रहा, ज़्यादा दूर नहीं है, बगदाद शरीफ यहाँ से
मेरे ख्याल में 3 से 4 घंटे की फ्लाइट है, ज़्यादा दूर नहीं। यहाँ से अफ्रीका मेरा ख्याल है 12 से 15 घंटे का रास्ता है। अफ्रीका पर भी फ़ोन पर बात मैंने भी की, आपने भी की होगी, बहुत सो ने की होगी। तो बगदाद शरीफ से दूर के इलाके के लोग भी टेलीफोन के कनेक्शन के ज़रिए आवाज़ सुन लेते हैं। तो जब टेलीफोनिक निज़ाम इतना मजबूत, साइंसी निज़ाम इतना मजबूत कि हज़ार किलोमीटर दूर से आवाज़ सुनना मुमकिन बल्कि यकीनी है कि हम सुन रहे आवाज़ें, तो क्या रूहानी कनेक्शन में कोई जानी नहीं है कि बगदाद शरीफ तक रूहानी कनेक्शन के ज़रिए मेरा मुर्शिद आवाज़ सुन ले? क्या 3.5-4 घंटे के रास्ते पर जो यहाँ से मदीने मुनव्वरा है, क्या मदीने मुनव्वरा में रहने वाले शहनशाह दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जिनके सदक़े में साइंसदानों को भी अक्ल तकसीम से मिली, दुनिया भर को जो कुछ जो नेमतें मिली सब मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल मिली, क्या उनको रूहानी इतनी भी ताकत नहीं, इतनी रूहानी ताकत नहीं कि वो अपना गुलाम, इनका गुलाम बाबुल मदीना से पुकारे तो वो शहर मदीना में सुन लें? तो क्या साइंसदान मेरे आका से पावरफुल है? क्या साइंसदान मेरे गौस पाक से बढ़कर तरक्की याफ्ता है? हरगिज नहीं। तो इस साइंस की तरक्की ने हमारे बहुत सारे इन्हें वसवसे की काट कर दी। और रूहानी कनेक्शन तो साइंसी कनेक्शन से कोई उसकी तो मुमासलत ही नहीं, इतना मजबूत और पावरफुल है अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि देखिए ना, साइंसी तरक्की का तो अब मैंने आपको अभी खुशखबरी सुनाई कि न सिर्फ आवाज़ बल्कि अब तो मैं बाबुल मदीना बैठा हूँ, मुझ जैसे गुनाहगार के सरदार को साइंसी कनेक्शन के जरिए लोग दुनिया में कहाँ कहाँ देख रहे हैं। ये लो अभी चिट्ठी आई मेरे पास कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मदीनतुल मुनव्वरा में मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं इस्ताही भाई इंटरनेट पर। सुभानअल्लाह, इस इंटरनेट पर इस्ताही भाई मुझे अरब अमारात, कोरिया, हिंद के मुख्तलिफ शहर, अमेरिका के मुख्तलिफ शहर, इटली, नॉर्वे, कुवैत, चाइना, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, सिंगापुर, कैनेडा, कतर, स्पेन, स्वीडन, हांगकॉन्ग, टोरंटो, इन ममालिक में इस वक्त मुझे सुनने के साथ साथ मुझे देख भी रहे हैं। सुभान अल्लाह, उन सब इस्लामी भाइयों को मुबारक हो। तो क्या नऊज़ु बिल्लाह ये इंटरनेट जो है, क्या ये साइंस मेरे गोश पाक से बढ़ गया? नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब देखो इस वक्त मैं हाथ हिला रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मेरे उन ईसाई भाइयों को जो दुनिया में मुझे सुन रहे और उनकी खुशियाँ हासिल कर रहा हूँ। तो क्या मैं गोश पाक से बढ़ गया? नहीं नहीं, मैं तो गोश पाक के कदमों की खाक का भी गुलाम हूँ, खाक की भी खाक हूँ, इनके कुत्तों का कुत्ता हूँ, जो कुछ मिला इनके सदके, ये दावत इस्लामी है इनके गुलामों का एक काफिला, इनके नाम लेवाओं का और या गौस कहने वालों का ये काफिला है अल्हम्दुलिल्लाह। तो साइंस की तरक्की बहुत हो गई। इसके अलावा भी अगर आप शर्वी दलील चाहें तो ये भी सुन लीजिए। अच्छा, ये तो आपने या गौस का कहा था ना। आइए, जिन लोगों का ये अकीदा है, उन्होंने इस अकीदे की बुनियाद पर कब्र परस्ती का पूरा कारोबार चला रखा है, इन दलाइल के बावजूद लोगों ने अपने गुमराह अकीदे कैसे फैला दिए। अहमद रदा खां बरेलवी साहब मलबूजात अहमद रदा में सिर्फ यही नहीं कि कब्रों में जिंदा है, इससे आगे बढ़कर एक बात कहते हैं कि अंबिया अपनी कब्रों में जिंदा हैं, उनकी जिंदगी दुनियावी जिंदगी है। बल्कि सैयद मोहम्मद अब्दुल बाकी, वो तो यहाँ तक उनके अपने शेख का नाम लेके कहते हैं कि वो तो यहाँ तक कहा करते थे कि अंबिया की कब्रों में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में जिंदा हैं, उनकी बीवियाँ कब्र में पेश होती हैं जिनसे वो शबाशी भी करते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस सारी खबासत के पीछे अकीदा वही छुपा हुआ है कि ये जाहिरी पर्दा चेंज हुआ, मगर ना हकीकत के अंदर अंबिया और औलिया अपनी कब्रों में जिंदा सब कुछ देख रहे हैं, उनकी जिंदगी दुनियावी जिंदगी है। अल मुहन्नत अल मुफन्नत उलमाए देवबंद की किताब है जिसमें 60 उलमा के साइन हैं, उसके अंदर भी यकीदा लिखा हुआ है कि अंबिया अपनी कब्रों में जिंदा है, उनकी जिंदगी दुनियावी जिंदगी है।
अंबिया अपने कब्रों में जिंदा तो है पर